हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब। आशा करता हूँ मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। आ गए हैं आज फिर एक ब्लूटूथ स्पीकर वीडियो लेके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आज जो स्पीकर हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज से पहले शायद ही आपने, जी हाँ, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, शायद ही आपने इतने छोटे स्पीकर में इतनी ज़्यादा आवाज़ देखी हो। ये मेरे हिसाब से आज तक का सबसे मिनी और बूस्ट स्पीकर है, जिसमें छोटा होने के बावजूद इतनी तेज़ आवाज़ है। जी हाँ, देख सकते हैं आप, गोल्डन कलर में कितना प्यारा लुक है। और ये सिर्फ इसमें कंपनी ने जो है ऑन ऑफ स्विच दिया है और चार्जिंग स्लॉट दिया, चार्जिंग जैक दिया, जिससे सिर्फ इसको चार्ज कर सकते हैं। बाकी सब काम ये ब्लूटूथ कनेक्ट होने के बाद आप जो है मोबाइल से कर सकते हैं। और इसकी कीमत जो होने वाली है सिर्फ 450 रुपये होने वाली है। जी हाँ, वर्मानी कंपनी का, वर्मानी प्रीमियर कंपनी का बहुत प्यारा गोल्डन कलर में बहुत प्यारा डिवाइस होने वाला है, जो देखते ही पसंद आने वाला है और काफ़ी अच्छी लुक है। और इसका जो बैटरी बैकअप है, इतना छोटा होने के बावजूद भी इतनी तेज़ आवाज़ में लगभग 1 से 1.5 घंटे का बैटरी बैकअप होने वाला है। और इसमें देखिए, इसके साथ जो है कंपनी चार्जिंग केबल देती है सिर्फ, जिससे नॉर्मली आप अपने घर में जो मोबाइल चार्जर होता है उससे भी चार्ज कर सकते हैं। छोटी सी डाटा केबल होती है। घर में नॉर्मल चार्जर से हम इसको, ज़्यादातर सभी फ़ोनों के साथ अब कंपनी ये चार्जर देती है, तो आप अपने चार्जर से भी इसको चार्ज कर सकते हैं। ऑन होने पर जो है काफ़ी अच्छा साउंड आता है। आपको इसको ब्लूटूथ कनेक्ट करके दिखाएंगे, चलाकर दिखाएंगे इसकी आवाज़। ये देखिए, वर्मानी कंपनी का, वर्मानी प्रीमियर कंपनी का। आइए फ्रेंड्स, इसको आपको ऑन कर दिखा देते हैं कैसी आवाज़ आती है। Entertained by Barney Premier. Experience the excellent sound quality. फ्रेंड्स, इसके फीचर की बात करें तो जो इसका लाउड स्पीकर का जो आउटपुट वाट है वो 2 वाट का होने वाला है। बैटरी कैपेसिटी 300 mAh की है और जो है 5 वोल्ट के चार्जर से इसको चार्ज कर सकते हैं। और लगभग 1 से 1.5 घंटे का इसका बैटरी बैकअप है। फ्रेंड्स, आपको ब्लूटूथ कनेक्ट करके इसकी आवाज़ को चेक करवाया जा रहा है। तो देखिए, अब फर्स्ट टाइम जब भी कोई ब्लूटूथ डिवाइस होता है तो उसको पेयर कराना पड़ता है। तो भी ब्लूटूथ को पेयर करा के आपको जो है इसकी साउंड क्वालिटी जो है चेक करवाई जाएगी। फ्रेंड्स, आप बिलीव नहीं करेंगे, इतने छोटे स्पीकर में क्या इतनी तेज आवाज़ हो सकती है। दूर दूर जावे मेरे काले रंग तो, काले दे लिबास दी शकीनन कुड़ी, दूर दूर जावे मेरे काले रंग तो। काला सूट पानी जदों लगदियां कहर लगे जहर साडे दिल नूं चढ़ाएंगी, चकदियां अख फिर पकदियां लगदा हंस के जान ले जाएंगी। फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, लव यू ऑल।